बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कॉलोनी की प्रोग्रेस शेयर करेंगे। चले कॉलोनी की तरफ चलते हैं। मटकी नंबर 1 है जो ये खाली है। मटकी नंबर 2 में माशाल्लाह से 3 एग पड़े हुए हैं। मटकी नंबर 3 खाली है। मटकी नंबर 4 में भी एग लेके हुए हैं 3 एग। मटकी नंबर 5 इसमें फीमेल बैठी हुई है और एक बेबी चीक्स इसने निकाला हुआ है। मटकी नंबर 6 खाली है। मटकी नंबर 7 भी खाली है। इसमें 8 में तकरीबन 2 बेबी चीक्स निकाले हुए हैं और 4 एग पड़े हुए हैं। इसमें क्या है जी 6 एग हैं। ये एग जो है वो ब्लैक कलर के नज़र आए, वो अनफर्टाइल होते हैं। इनको हम निकाल के बाहर फेंक देंगे क्योंकि जो जितने कम एग होंगे उतने ही ज़्यादा अच्छे तरीके से फर्टाइल होंगे। इसमें 2 एग पड़े हुए हैं। मटकी नंबर 11 खाली है। मटकी नंबर 12 इसमें क्या है जी तकरीबन 4 एग पड़े हुए हैं। इसमें लगता है इसमें फाइट हुई है, काफ़ी ज़्यादा बार बिखरे हुए हैं। 13 मटकी नंबर खाली है। मटकी नंबर 14 इसमें क्या है जी खाली है ये भी। मटकी नंबर 15 इसमें माशाल्लाह से 5 चीक्स हैं बेबी रेड आइज के फैलो के और 2 ब्लैक आइज के हैं। बाकी जो एग फटा है ना इसमें से बेबी निकलेंगे। ये मटकी खाली है बिल्कुल। 16 नंबर मटकी। 17 नंबर मटकी में चीक्स पड़े हुए हैं बेबी चीक्स तकरीबन 2 से 3 है, 2 हैं। इसमें क्या है जी तकरीबन इसमें 5 हैं चीक्स ब्लैक आइज के। मटकी नंबर 19 में है 18 में है 2 चीक्स। 19 में है 2 चीक्स। जी इसमें चेक करें माशाल्लाह से 3 है। इसमें कितने हैं बेबी चीक्स? इसमें तकरीबन 4 पड़े हुए हैं। इस मटकी में 2 3 4 बेबी चीक्स पड़े हुए हैं। 22 नंबर मटकी में तकरीबन 1 2 3 4 चीक्स हैं बेबी चीक्स। मटकी नंबर 23 में एग लेके हुए हैं फीमेल ने 5 और मटकी नंबर 24 खाली है। 25 में 2 बेबी चीक्स पड़े हुए हैं। मटकी नंबर 26 इसमें एक है फैलो का। ट्वेंटी 7 में माशाल्लाह से 1 2 3 4 5 6 बेबी चीक से मेरे ख्याल में निकले हुए हैं। चेक कर लेते हैं उतार के मटकी। ये चेक करें, मुझे लगता है इसमें फ़ाइट हो गई है। ये ऐसे फ़ाइट करते हैं अपने बच्चों और एग का भी ख्याल नहीं करते। ये देखें, अब अगर मैं ना देखता तो ये ज़ख्मी हो जाना था इसने या इसको मार देना था। एक चीक्स निकला हुआ है और 3 एग पड़े हुए हैं। ये ऐसा हुआ होगा ये ना, जब मैं कॉलोनी में आया हूँ तो भूल के मटकी उसने फीमेल में समझी होगी कि ये मेरी मटकी है, वो दूसरी की मटकी में चले गई होगी, तो इस वजह से वो फाइट होना शुरू हो गई थी। अब ये देखते हैं ज़ख्मी हुआ है या नहीं, या बचता है या शायद मर जाए।
क्योंकि फाइट हुई है इस मटकी में, तो इस वजह से ये मर भी सकता है। इसको अंदर की कोई चोट लगी तो ये बहुत ज़्यादा नाजुक होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट मटकी देखते हैं। ये 36 में फाइट हुई है। इस मटकी में क्या पड़ा हुआ है जी, ये फीमेल है, फैलो की 2 एग दिए हुए हैं इसने। इस मटकी में 1 बेबी, 1 चीक्स और 1 एग। एग तकरीबन अनफर्टाइल होगा क्योंकि बच्चा निकलना होता तो निकल आना था। इसमें माशाल्लाह से 5 चीक्स पड़े हुए हैं, फैलो के हैं तमाम के तमाम। मटकी नंबर 30 में, 31 खाली है। और 32 में क्या है जी, 32 में चेक करते हैं, 2 बेबी चिक्स पड़े हुए हैं। 32 में 2 बेबी चिक्स हैं। 33 में देखते हैं, 33 में तकरीबन देखना पड़ेगा 1 2 3 4 5, इसमें 5 पड़े हुए हैं चिक्स। माशाल्लाह से अच्छी प्रोग्रेस जा रही है। अब नेक्स्ट चलते हैं मटकी की तरफ। 34 में क्या है, 34 में खाली है। 34, 35, 35 में 2 चिक्स पड़े हुए हैं। 36 में 1 बेबी चिक्स पड़ा हुआ है जिसमें फाइट हुई थी। 37 में तकरीबन 3 चिक्स पड़े हुए हैं, नज़र आ रहे हैं 3 तकरीबन। थर्टी 38 की तरफ चलते हैं। 38 खाली है। 39 में 1 बेबी है और 2 एग पड़े हुए हैं। चेक कर लेते हैं इनको। ये 1 बेबी मरा हुआ था, एग से निकलता हुआ वो मर गया होगा। इसको उठा के बाहर फेंक देते हैं। फोर्टी में चेक करते हैं। मटकी नंबर 40 में है, तकरीबन बेबी चिक्स पड़े हुए हैं 4। देख सकते हैं आप, हेल्थी एक्टिव है। और मटकी नंबर 40 में पड़े हुए हैं तकरीबन 5 बेबी चिक्स हैं, 1 2 3 4। 41 में खाली। 42, 42 में तकरीबन 2 बेबी चिक्स पड़े हुए हैं। 43 में चेक करते हैं, 1 बेबी है और बाकी जाके अनफर्टाइल है ये। 44 में 1 बेबी और 3 एग पड़े हुए हैं, ये और भी निकलेंगे इसमें से। 45 में माशाल्लाह से 4 बेबी चिक्स पड़े हुए हैं। और 46 में भी 3 पड़े हुए हैं। 47 में चेक करते हैं अब। 47 में कितने पड़े हुए हैं, 47 में माशाल्लाह से 1 2 3 4, 47 में 4 बेबी चिक्स पड़े हुए हैं इस वक्त। 48 बिल्कुल खाली है। तो मेरे पास तकरीबन 48 मटकीज़ लगी हुई हैं। उम्मीद करता हूँ आपको कम्युनिटी प्रोग्रेस की वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये आपने नमक लाजमी डालना है और फ़ौरन भुट्टा आपको नज़र आ रहा होगा। 4 से 5 मैं छलियाँ इनको डाल रहा हूँ।
ताकि जो बेबी चिक्स हैं हेल्थी एंड एक्टिव रहें। अपना अपने बर्ड का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।